मिनट में दाल को सब कुछ आ गया। मैं भी थक गया। मालिक चाय मालो आ रहा है नीचे बर्फ देने का है। भाई 30 रुपये। आजा प्लेट इधर लेके इधर लिया यहाँ पे। जल्दी आ जल्दी। इधर रख दे पास। बढ़िया से भाई राम राम भाई राम राम। दिल्ली में टिकले आशीर्वाद है आपके। राजस्थान छोड़ के दिल्ली आया, मुझे दिल्ली में सोना पड़ता। देखो बॉम्बे मत जाना यार।
यहाँ छोड़ के नहीं बाबा, यहाँ तो अपना जीवन पार हो लगता जाएगा। है ऐसा रहा नहीं, यहाँ तो अपना जीवन पार हो जाएगा। जीवन पार हो जाए। गाड़ी में तेल खराब कर दिया। आशीर्वाद देना पड़ा। प्लेट 1300 रुपये इधर तो भाई साहब फोटो में भी देखा और प्राइस क्या होता है आइटम सब? इस टाइम तो 30 रुपये प्लेट है, पैकिंग 50 रुपये की। और एड्रेस क्या होता है आपके? इफ्को हाउस, बिल्डिंग नंबर 34, नेहरू प्लेस, टाइमिंग क्या होता है? सत्यम पीवीआर के पीछे। सुबह 10:30 से शाम को 7 बजे। धन्यवाद।